बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों क्या हाल चाल हैं सब मेरे दोस्त बहन भाई ठीक ठाक हैं। दोस्तों आप देख रहे हैं सहारा टीवी यूट्यूब चैनल। मैं हूं मोहसिन गिल। दोस्तों मेरा वीडियो बनाने का ये मकसद है, अगर आप लोग दोस्तों किट आप लोगों के पास कोई लैंडी रेंजो अल्फ़ा GKS वगैरह की कोई भी किट मौजूद है, उस किट में कोई मसला है तो अगर आप लोग ठीक करवाना चाहते हैं या मुझे ऑनलाइन किट मुझसे मंगवाना चाहते हैं, ऑनलाइन अगर किट मंगवाना चाहते हैं तो आप लोग मंगवा सकते हैं किट। किसी किस्म की कोई परेशानी नहीं है, किसी किस्म की कोई टेंशन नहीं लेनी। ठीक है दोस्तों, आप लोगों के पास आपका पार्सल पहुंच जाएगा। कोई मकसद कि ऐसी कोई बात नहीं है, मकसद परेशानी वाली भी कोई बात नहीं है। अगर मैं किट मकसद मेरे पास जो ये वाली लैंडी रेंजो या GKS वगैरह की किट होती हैं मेरे पास, अगर मेरी किट में कोई ये मकसद मेरे पास किट है लैंडी रेंजो की, ये किट मैं आप लोगों को पार्सल करवाता हूँ। अगर इसमें कोई किट में कोई भी मकसद फॉल्ट आ जाता है तो ये काबिल वापसी है। अगर रही बात ये कि फ़ॉल्ट आएगा नहीं इंशाल्लाह, क्योंकि मैं गाड़ी के साथ लगा के ठीक है किट चेक करके आप लोगों को पार्सल करवाऊंगा। अगर फिर भी कोई मकसद मसला आ जाता है किट के अंदर तो इंशाल्लाह ये वापस हो जाएगी, कोई मसला नहीं। इसमें ये मसला है, अगर स्टार्टिंग का कोई मसला आ रहा है, ओवर कर रही है तो ये वापस हो जाएगी। एवरेज की जो वजह है, एवरेज की जो बात है, एवरेज होती है आपकी गाड़ी की सेटिंग के ऊपर। ठीक है, वो उसका किट के साथ इतना बड़ा कोई कनेक्शन नहीं होता। एवरेज होती है गैस की सेटिंग के ऊपर। गैस की सेटिंग मकसद एयर की सेटिंग और पावर टी की सेटिंग, मकसद के एयर और गैस की सेटिंग बराबर हो जाए तो एवरेज बिल्कुल अच्छी आती है। अगर इसमें कोई थोड़ा बहुत मसला आ जाए तो एवरेज अच्छी नहीं आती। ठीक है, स्टार्टिंग वगैरह कोई भी और मसाइल हो तो ये काबिल वापसी है, इसमें कोई मसला मसाइल नहीं है। दूसरी बात, अगर कोई भाई ठीक करवाना चाहता है, पाकिस्तान के किसी भी शहर से कोई भाई किट ठीक करवाना चाहता है तो किट पार्सल करवा दे। किट मेरे मकसद है कि मुझे रवाना कर दें। TCS के ज़रिए भी कर सकते हैं, पाकिस्तान पोस्ट के ज़रिए कर सकते हैं, कार्गो कर सकते हैं। तो मैं इंशाल्लाह ज़रूर किट जो भी किट के अंदर मकसद है कि सामान वगैरह लगेगा उसका बिल बना के व्हाट्सअप कर दूंगा और आप लोगों ने मुझे पैसे भेज देने हैं तो मैं इंशाल्लाह किट चेक करके आप लोगों को पार्सल दोबारा रवाना कर दूंगा इंशाल्लाह पूरी ईमानदारी के साथ। इसमें कोई मकसद है कि ऐसी कोई बात नहीं है, कोई दो नंबरी वाली कोई बात नहीं है, कोई मसला मसाइल नहीं है, किसी किस्म की कोई टेंशन नहीं है। अगर कोई मकसद है, कोई भाई मकसद वैसे करवाना चाहता है, मेरा वीडियो बनाने का ये मकसद नहीं कि मैं किटें आएंगी तो मैं कारोबार करूँगा। वैसे मकसद है कि कोई भाई किसी की किट नहीं ठीक हो रही तो किसी जगह पे मैकेनिक नहीं है, किट के CNG के LPG के मैकेनिक नहीं है। ठीक है, कोई ऐसे भी पाकिस्तान के इलाके हैं तो अगर पार्सल के ज़रिए किट भेज देंगे तो इंशाल्लाह मैं ज़रूर पूरी ईमानदारी के साथ ठीक करके इंशाल्लाह आपको दोबारा रवाना कर दूंगा। दोस्तों मैं हूं मोहसिन गिल, आप देख रहे हैं सहारा टीवी यूट्यूब चैनल। अगली वीडियो में फिर मिलेंगे, तब तक के लिए दोस्तों ओके, अल्लाह हाफ़िज़। दुआओं में याद रखिएगा, अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।